तो भाई चलते हैं पलवल टायर इंस्टॉल करने के लिए। 2 दिन पहले आए पड़े हैं, एजेंसी में रख दिए मैंने और अब टायर डलवाने चलते हैं पलवल। देखते हैं कैसी लुक आएगी। सब्सक्राइब करें उधम बैसलांग जी चैनल को, दबाएं नोटिफिकेशन बेल को ट्रैक्टरों के लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बैसला वीडियोस प्रेजेंट। चल भाई सीरा पलवल चलते हैं। अपने मिनी फॉर्च्यूनर हाई राइडर भाइयों पहुंच गए हैं एजेंसी और सामने सबसे पहले दर्शन हुए हमारे गुप्ता जी के। गुप्ता जी खड़े हैं और गुप्ता जी बढ़िया जी। और टायर भी इधर है, इधर है पूरा गियर बक्स साहब भाई बच्चा को मतलब आयो या जा रहा हूँ गाड़ी में तो उतर रहा हूँ। बारिश आ गई है, बारिश आ गई हम आते ही तेरा किट्टा है वो तो दिखा ट्रैक्टर घना तो कौन दे ये प्रेशर तो उठा रहा है मतलब तू आज। इतना उठ जा जब भी कोई दिक्कत ना हो, है ना? ना ना टायरन तो इतना भी ऊंचा होगा जब भी कोई दिक्कत ना हो। पता लगेगी यार अब हमारे मुंडत खराब मत करे जाट के। जेसीबी को इनको कम होता था 700 नंबर टायर होते आज हमें। 700 नंबर भाइयों एक टायर फिट कर दिया वारिस ने और कुछ इसे इस तरीक़ा से दिख रहा हो ट्रैक्टर। आगे से हल्का ऊँचा तो होगा पर इतना ना हो जो डरा ना हो। फिट करवाओ, साथ साथ ग्रीस करवा रहे हैं हम, बार बार टायर ना खुले जो। चारों बेयरिंग नए डलवा दिए हैं। रोक रोक चढ़ावे ऊपर भाई द्वार के वंचार कीजिए दोबारा कीजिए ऊपर का है दीपक
अरे को देख अब कर कीजिए दीपक तू चुप चुप सोना होगा रे देखी तो बकरा की डाढ़ी आ गई तेरे भाई हाँ जी बिहार में जाना है क्या ट्रैक्टर दीपक के ले जाएंगे ब्याह में कोई दिक्कत ना हो कहा होगा क्या इसको पहुँचा हो यार और चढ़ा सही नहीं रुक जा मैं पैर पे इसका ले आऊंगा हैं अच्छे लग रहे हैं यार रिम के तो टायर ही हैं वैसे रिम का साइज एक ही है रिम का साइज एक ही है